बिसमिल्ल रही आखिरत में इंसानियत किस असूल पर तकसीम की जाएगी तफीमुल्कुर जुब्भम सफ़ा सात सौ अड़तीस सात सौ उनचालीस सुर रोम आयत चौदह वोम तसात योमी या तफर ख़ून जिस रोज़ वर्पा होगी उस दिन सब इंसान अलग ग्रोहों में बढ़ जाएंगे यहाँ दुनिया की वो तमाम जत्थाबंदियाँ जो आज कौम नसल वतन जबानबीला व बरदरी और माशी व सियासी मफादत की बुनियाद पर बनी हुई हैं, उस रोज़ टूट जाएंगी और खालिस्हदे और अखलाक व किरदार की बुनियाद पर नए सिरे से एक दूसरी ग्रोह बंदी होगी एक तरफ नौ इंसानी की तमाम अगली पिछली कौमों में से मोमिन व साल इंसान अलग छाँट किए जाएंगे और उन सब का एक ग्रोह होगा दूसरी तरफ एक एक कसम के गुमराहाना नजरियात वक़ायद रखने वाले और एक एक कस्म के जराय पेशा लोग इस अजीम शान इंसानी भीड़ में से छाट छाट कर अलग निकाल लिए जाएंगे और उनके अलग, अलग अलग ग्रोह बन जाएंगे दूसरे अल्फाज में यूँ समझना चाहिए कि इस्लाम जिस चीज़ को इस दुनिया में तफरीक और इज्ज़ की हकीकी बुनियाद करार देता है और जिसे जाहलीत के प्रस्तार यहाँ मानने से इनकार करते हैं आखिरत में उसी बुनियाद पर तफरीक भी होगी और इज्ज भी इस्लाम कहता है कि इंसानों को काटने और जोड़ने वाली असल चीज़ अकीदा और अखलाक है ईमान लाने वाले और ख़ुदाई हिदायत पर निज़ाम ज़िंदगी की बुनियाद रखने वाले एक उम्मत है खा वो दुनिया के किसी गोशे से ताल्लुक़ रखते हों और कुफ्र फिस के राह करने वाले एक दूसरी उम्मत है खा उनका ताल्लुक किसी नस्ल व वतन से हो उन दोनों की कौमियत एक नहीं हो सकती ये ना दुनिया में एक मुश्तरक राह ज़िंदगी बनाकर एक साथ चल सकते हैं और ना आखिरत में उनका अंजाम एक हो सकता है दुनिया से आखिरत तक उनकी राह और मंजिल एक दूसरे से अलग है जहलीत के प्रस्तार उसके बरक्स हर जमाने में इसरार करते रहे हैं और आज भी इसी बात पर मुशर हैं कि जत्थाबंदी नस्ल और वतन और जबान की बुनियादों पर होनी चाहिए उन बुनियादों के लिहाज से जो लोग मुश्तर हों उन्हें बिला लिहाज महब वह एक कौम बनकर दूसरी ऐसी कौमों के मुकाबले में मुतह हो जा होना चाहिए और इस कौमियत का एक ऐसा निज़ाम ज़िंदगी होना चाहिए जिसमें तोहेद और शर्क और दहरीत के मतदीन सब एक साथ मिलकर चल सकें यही तखयल अबू जहल और अबू लहब और सरदारा ने खुद का था जब वो बार बार महमदलीसम पर इल्ज़ाम रखते थे कि इस शख्स ने आकर हमारी कौम में तफरखा डाल दिया है उसी पर खुराने मजीद यहाँ मतनबे कर रहा है कि तुम्हारी ये तमाम जत्थाबंदियाँ जो तुमने इस दुनिया में गलत बुनियादों पर कर रखी हैं आखिरकार टूट जाने वाली हैं और में मुस्तिल तफरी उसी अखीदे और हयात और अखलाक किरदार की बुनियाद पर होने वाली है जिस पर इस्लाम दुनिया की इस जिंदगी में करना चाहता है जिन लोगों की मंजिल एक नहीं है उनकी राह जिंदगी आखिर कैसे एक हो सकती है